नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल आरोग्य ज्ञान में। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं रिव्यू करने वाला हूं डाबर हनी टच कफ सिरप का। मैं आपको बताऊंगा कि इसके क्या क्या फ़ायदे हैं और इसका सेवन आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल आरोग्य ज्ञान को और साथ ही इस बेल आइकन को भी जरूर दबाएं नए वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, ये है डाबर हनी टच कफ सिरप, जो कि खांसी, कफ, गले की खराश में उपयोग किया जाने वाला एक आयुर्वेदिक सिरप है, जो डाबर कंपनी द्वारा बनाया गया है, जो कि काफ़ी फेमस है। और ये हनी बेस्ड आयुर्वेदिक सिरप है। इसका स्वाद पीने में अच्छा है, मीठा है और ये 100% आयुर्वेदिक है। इसकी और क्या क्या खासियत है मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। इस पैक के बाहर लिखा गया है फास्ट रिलीफ, यानी कि ये जल्द आराम देगा आपको। और लिखा है नॉन ड्राउजी फॉर्मूला, यानी कि इसको पीने से आपको बिल्कुल भी नींद नहीं आएगी और ना ही सुस्ती पड़ेगी, क्योंकि इसमें अल्कोहल का यूज़ नहीं किया गया है। और इसके साथ आपको एक फ्री हॉट सिप सैशे भी मिल जाएगा इसके अंदर ही, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा बाद में। और अब बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। ये रहे इसके इंग्रेडिएंट्स और उनके फ़ायदे। इसमें हनी है, जो खांसी और गले में जलन से राहत दिलाता है। इसमें तुलसी है, ये भी खांसी दूर करने का काम करता है। मुलेठी है, जो गले की खराश से राहत दिलाती है। शुंठी है, जो कफ से राहत दिलाती है। और बनफसा है, जो कफ और बलगम दूर करने का काम करती है। इसमें और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं जो इसके नीचे लिखे गए हैं, जिसमें यष्टि, कांताकारी, तलिस्पत्रा, पीपली, वसा, शती, पुदीना शामिल हैं। और अब बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। 85 रुपीज़ इसका प्राइस है और ये 100 ml की बोतल है। और अब जल्दी से इसे ओपन करके देख लेते हैं। तो ये है इसकी बोतल, जो दिखने में कुछ ऐसी है। कांच की ये बोतल है, तो इसका आपको जरा थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। इसका इस्तेमाल आप किन किन समस्याओं में कर सकते हैं। अगर आपको खांसी है, गले में जलन है या गले में खराश है, कफ बलगम की समस्या है, तो आप इस दवा का सेवन बेझिझक कर सकते हैं, क्योंकि ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक है। इसका कोई भी नुकसान नहीं है। बच्चे भी इसका सेवन कर सकते हैं। वैसे तो बाज़ार में और भी कई तरह के कफ सिरप हैं, लेकिन ये उन सब से बेहतर इसलिए है क्योंकि ये आयुर्वेदिक है और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बाकी जो कफ सिरप होते हैं, उनके सेवन से आपको नींद आती है, सुस्ती पड़ती है, लेकिन इसमें कोई अल्कोहल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। तो इसको पीने के बाद आप आराम से अपना काम कर सकते हैं, आपको बिल्कुल नींद नहीं आएगी। ये चीज़ इसमें काफ़ी अच्छी है। और अब मैं दिखा देता हूँ आपको इसके अंदर के वो सैशे के बारे में, जो मैं आपको पहले बात कर रहा था। तो ये है हनी टच हॉट सिप सैशे, जो इसके साथ आपको फ्री मिल जाएगा। इसमें 15 आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ हैं। ये भी कफ और कोल्ड के लिए ही है। इसे आप पानी या दूध के साथ ले सकते हैं। तो चलिए इसे साइड में रख के बात कर लेते हैं सेवन के बारे में। मैं आपको बता देता हूँ कि कफ सिरप का सेवन आपको करना कैसे है। बच्चे 1 चम्मच दिन में 3 से 4 बार, बड़े 2 चम्मच दिन में 3 से 4 बार। खाना खाने के बाद आप इसका सेवन करें और इसका सेवन करने से पहले आप इसे अच्छे से हिला लें। तो दोस्तों, आज आपने जाना डाबर हनी टच कफ सिरप के फ़ायदों के बारे में और इसके सेवन की विधि के बारे में। मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।